जिसको भी नेक पेन रहता है वो कोई भी ऐसे व्यूअर्स को जिसको भी नेक पेन होता है वो कोई भी स्ट्रेच को करेंगे, यहाँ से होल्ड करेंगे, इसको नीचे पुल करेंगे और ये आप देख रहे हैं ये स्ट्रेच हो रहा है, ये स्ट्रेच होल्ड करेंगे यहाँ 10 सेकेंड तक। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 रिलैक्स। सेम रिपीट करना है अपोजिट साइड। 1 2 3 4 5 6 7 9 10 रिलैक्स। ये वाला स्ट्रेच करोगे तो आपका काफ़ी बेटर रहेगा नेक का पोस्चर। ठीक है। मेरे साथ में मुस्कान है, शी इज़ ऑल्सो फिजियो। इनको कुछ प्रॉब्लम्स होती है तो वन ऑफ द कोलीग्स इज वर्किंग विथ मी एंड शी सजेस्टेड टू विजिट फॉर द कायरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट और ये ट्रीटमेंट के लिए आए हैं। मुस्कान आप बताइए डॉक्टर मुस्कान क्या क्या प्रॉब्लम होती है आपको? सर मेरे को हेडेक रहता है जब मैं हेड वॉश करती हूँ, उसके बाद मेरे को ज़्यादा हेडेक रहता है। सपोज मैंने सोचा था कि शायद मैं ऐसे हेड डाउन करके हेड वॉश करती हूँ तो मेरे को पेन हो रहा है, बट ऐसा ये प्रॉब्लम नहीं है। मेरे को लेफ्ट आई से रेडिएट होके पूरे हेड में रहते हैं पेन। मुझे ऐसा सिम्टम लग रहा है कि शायद माइग्रेन। और मैंने आइस टेस्ट कराई है तो आइस तो मेरी नॉर्मल है 6/6, बट ये सीवियर है बहुत। ये पेन हाँ ये तो सीवियर सिर्फ है। हेडेक तभी होता है जब आप हेड वॉश करते हो और ऐसे नॉर्मल भी होता नहीं है? नहीं, नॉर्मली भी हो जाता है कई बार। लाइक कुछ मेरे को स्ट्रेस है या फिर मुझे किसी लाइक आप मेरे से बातें कर रहे हैं और बातें करते करते मेरे को एकदम से कोई स्ट्रेस आया तब मेरे को पेन हो गया। कोई ऐसा सनलाइट में इश्यू तो नहीं होता है? नहीं, सनलाइट में इशू नहीं होता, बट जब मेरे को हेडेक होता है उस टाइम पे मुझे लाइट से प्रॉब्लम होती है उस टाइम बहुत। प्रॉब्लम। ओके। और कोई नेक पेन वगैरह? हाँ नेक पेन, यहाँ मेरे ये ट्रैप्स बहुत स्टिफ हैं। अच्छा। और ऐसे शोल्डर की भी अभी मूवमेंट में प्रॉब्लम आ रही है मेरे को। ये फ्लेक्शन एक्सटेंशन में जो भी कर रही हूँ, एबडक्शन एडक्शन, मतलब ऑल मूवमेंट में मेरे को प्रॉब्लम है, थोड़ा स्टिफनेस फील हो रही है। तो आप जैसे देख रहे हो ना इनका, आप देखो अपना ये जो शोल्डर है ना एंटीरियरली रोटेटेड है ऐसे। ठीक है। अगर ये पोस्टीरियरली हो तो आपको इसमें प्रॉब्लम नहीं है, उसकी वजह से आपका ट्रैप्स भी खिंच रहा है, साथ में आपका रोम्बॉइड्स वर्क नहीं कर रहा है तो आपका स्कैपुला भी विंग करता होगा, उसी की वजह से होता है। एक ट्रीटमेंट मैं देता हूँ अभी, उसके बाद आप मुझे बताना कि कैसा फील करें। ठीक है। इधर कोई पेन तो नहीं रहता ना? पेन है? पेन है? यहाँ पेन है? इधर पेन है? लाइट है। इधर बैक पेन भी रहता है आपको? हाँ जी। बैक पेन कब से हो रही है आपको? सर ऐसे पता नहीं चलता, अभी मतलब चलता ही रहता है, कभी ऐसे फील नहीं होता ज़्यादा, बट स्टिफनेस बहुत ज़्यादा फील होती रहती है। लंबा सांस, सीधा रखो। लंबा सांस, पकड़ के रखो। लंबा सांस, वेरी गुड। एक और करेंगे एल सी, ये है आपका L4। छोड़ दो, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ो, इसको पकड़ के रखो बेटा। लंबा सांस, छोड़ दो। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, आपका जो सेक्रम है ना वो थोड़ा सा एंटीरियरली है, उसको मैं पोस्टीरियरली कर रहा हूँ। ठीक है। इधर ऐसे रखूँगा, लंबा सांस, पेन है यहाँ पे? पूरी स्पाइन में पेन है? जब आप ऐसे प्रेस कर रहे थे। अच्छा। जी। इस साइड ज़्यादा है ना? इधर कम है, इधर इधर ज़्यादा है ना? रिलैक्स छोड़ो बिल्कुल, लूज। लंबा सांस, छोड़ दो, लंबा सांस। वाह। अभी ये ना आपका T7 एंड T6 थोड़ा ऐसे उस तरफ की तरफ रोटेटेड है, इसको मैं रोटेट करके इधर की तरफ करूँगा, है ना? लंबा सांस, छोड़ो, सांस लो, सांस लो, छोड़ दो, सांस लो, छोड़ दो। अभी मैं D4 3 2 1 इस पर एक साथ करूँगा। लंबा सांस, छोड़, लंबा सांस,
अभी मैं कर रहा हूँ जी। C1 and C2। रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल लूज। जी। रिलैक्स, ब्रीद इन। रिलैक्स, बिल्कुल लूज। लंबा सांस। पेन है? ये अब जो शोल्डर आपका एंटीरियर है ना, हाँ जी। उसको पोस्टीरियर करने के लिए पहले मैं पुश करूँगा एंटीरियर टू पोस्टीरियर, मतलब आगे से पीछे की तरफ। ठीक है, रिलैक्स, ब्रीद इन। पेन है? दोनों हाथ इधर रखो ऐसे, पुश करो मेरे एल्बो पे, पुश करो एल्बो पे, पकड़ के रखो। रिलैक्स छोड़ दो, मेरे ऊपर लीन कर जाओ, बिल्कुल टच, हैंड्स को टाइट रखो और मेरे ऊपर लीन कर जाओ। रिलैक्स छोड़ो, पकड़ के रखो इसको हाथों को। जी और सर। नीडलिंग जो मैं करूँगा वो दो जगह, एक तो ऑक्सीपिट पर नीडल करना है, जी सर। ठीक है, और ये दूसरा इधर ये जो मसल है, जी। ठीक है, जी सर। इस मसल के ऊपर नीडल करेंगे, ठीक है, और इसको 15 मिनट तक छोड़ेंगे, उसके बाद में निकाल देंगे नीडल। तो ये दोनों तरफ है, जो इसको बोलते हैं स्केलेनी मसल। काफ़ी लोगों को इसमें पेन होता है, और इसमें अगर हम नीडलिंग करके इसको रिलीज कर सकते हैं, इसको से काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ जाता है। मैं इसमें नीडल लगाऊंगा, 3 to 4 नीडल डिफरेंट डिफरेंट प्लेस पे करूंगा, और उसके बाद में रिलीज हो जाएगा। 2 या 3 सेशन आपको नीडल के लेना होगा, इससे धीरे धीरे इम्प्रूव हो जाएगा। पेनफुल है? बहुत ज़्यादा पेन है? निडल का पेन बहुत कम होता है, माइल्ड पेन होता है सिर्फ जब इंटर करते हैं निडल, हल्का सा स्ट्रेस आता है, क्योंकि इसका जो डायमीटर होता है, जो नॉर्मल निडल हम इंजेक्शन में यूज़ करते हैं उससे बहुत थिन होता है, ठीक है, और निडल बहुत थिन होती है, तो सिर्फ जब प्रिक करते हैं निडल को तो हल्का सा, जैसे मैंने ये निडल को प्रिक किया, बस ये पेन था। अभी देखो कोई एक्सप्रेशन नहीं है, नॉर्मल लग रहा है, तो इसमें कोई डरने की चीज़ नहीं है, बहुत ईजिली आप करवा सकते हैं नीडलिंग। तो मैं ये जैसे पालपेट कर रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ कि ये बोन है, और मैं इसके ऊपर ऐसे नीडल लगा रहा हूँ। तो अभी ये नीडल हम 15 मिनट तक रखेंगे ऐसे, उसके बाद में निकाल देंगे। कोई पेन? नो। पीछे आओ। पेन? लाइट पेन। बस। ओके, नेक का मूवमेंट करो। पेन? नो पेन। ऊपर जाने में बेटर लग रहा है? कितना इम्प्रूव है? काफ़ी इम्प्रूवमेंट है सर, 10 ऑफ 10 में से 9। पोस्चर आपको बेटर लग रहा है? पहले जो शोल्डर आपका थोड़ा सा एंटीरियरली ऐसे था, वो अब बेटर लग रहा है ना? ठीक है, मैं आपको कुछ एक्सरसाइज बता रहा हूँ, वो एक्सरसाइज अगर आप रिपीट करोगे, एक तो आप पेक्टोरल स्ट्रेच, जो चेस्ट का स्ट्रेच है वो रेगुलरली रिपीट करोगे, और एक आप अपना ऑक्सीपिट का ऐसे ऐसे हैंड्स को ऐसे रखो, ये स्ट्रेच आप रेगुलर कर सकते हैं। जिसको भी नेक पेन रहता है, वो कोई भी ऐसे व्यूअर्स को जिसको भी नेक पेन होता है, वो कोई भी स्ट्रेच को करेंगे, यहाँ से होल्ड करेंगे, इसको नीचे पुल करेंगे, और ये आप देख रहे हैं ये स्ट्रेच हो रहा है, ये स्ट्रेच होल्ड करेंगे यहाँ 10 सेकेंड तक,
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 रिलैक्स। सेम रिपीट करना है अपोजिट साइड। 1 2 3 4 5 6 7 9 10 रिलैक्स। ये वाला स्ट्रेच करोगे तो आपका काफ़ी बेटर रहेगा नेक का पोस्चर। ठीक है, दूसरा आपने एक और एक्सरसाइज करना है, चिन को टक इन। दूसरी एक्सरसाइज, फेस इधर करो। देखो आप लोग इस तरह से, अगर किसी को भी प्रॉब्लम होता है, हेडेक वगैरह भी होता है, तो आपको चिन को टक इन करना है। एक बार चिन को पीछे की तरफ पुश करो, ऐसे टक इन करना है, इस पोजीशन में होल्ड करना है जैसे इन्होंने किया। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। दोनों एक्सरसाइज अगर आप रेगुलर बेस पे करते रहोगे तो विद इन अ फ्यू मंथ्स यू विल फील मच मच बेटर इन योर पोस्चर ऑल्सो, इवन दो आपका जो पेन है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगा। तो किसी को भी इस तरह की प्रॉब्लम आती है, ये दोनों एक्सरसाइज आप लोग घर पे ट्राई कर सकते हैं। थैंक यू सर।